2 मिनट में योग। नमस्ते, मैं हूं आचार्य प्रतिष्ठा। मौसम बदल चुका है और आप महसूस कर रहे होंगे कि आपको नज़ला जुकाम हो रहा है, कोल्ड एंड कफ की प्रॉब्लम है। कोल्ड एंड कफ को छूमंतर कर देगी ये योग की क्रियाएं। बस आपको करना है नियमित इनका अभ्यास। अगर आपको कोल्ड एंड कफ है या ऐसा होने की टेंडेंसी है, किसी भी मौसम में आपको नज़ला जुकाम हो जाता है, आप करेंगे कपालभाति प्राणायाम और उसके वेरिएशन। आप इस प्रकार से अपने आसन में बैठ जाएंगे, हाथों को ज्ञान मुद्रा में ले लेंगे और सांस को छोड़ना है। जैसे ही सांस छूटेगा पेट अंदर कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। देखिए कैसे करेंगे। कम से कम 20 से 25 एक्सलेशंस के बाद 25वां एक्सलेशन पूरा गहरा कर देंगे ऐसे, और पेट को अंदर कॉन्ट्रैक्ट कर लेंगे। पेट को ढीला छोड़ देंगे, सांस नाक से ले लेंगे। 100 बार आप दोनों नॉस्ट्रिल्स के साथ इसका अभ्यास करेंगे और उसके बाद अपने राइट नॉस्ट्रिल को राइट थंब से बंद कर लेंगे और बाएं स्वर से एक्सहेल करना है। कम से कम 50 बार आपने लेफ्ट नॉस्ट्रिल से एक्सहेल किया, फिर लेफ्ट नॉस्ट्रिल को बंद किया और राइट से एक्सहेल किया। 50 बार ऐसा करने के बाद आप ऑल्टरनेट नॉस्ट्रिल्स करेंगे। जब पूरा 50 बार आप कर ले, फिर गहरा एक्सहेलेशन, पेट को अंदर कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, पेट को ढीला छोड़ देंगे, सांस को भीतर ले लेंगे। कपालभाति प्राणायाम की ये चारों वेरिएशंस आपको करने हैं और साथ में आपको लेना है अमरूद। अमरूद को जैसे कि आप बैंगन का भरता बनाते हैं ऐसे झुलसा लीजिए, उसका काला हिस्सा उतार करके गूदे को खा लेना है और बीज को निगल लेना है। ऐसा नियमित रूप से करेंगे, आप रहेंगे कोल्ड एंड कफ से दूर। 2 मिनट में योग।